हरे कृष्णा एवरीवन। आज हम बना रहे हैं एक होममेड रेमेडी फॉर कफ एंड कोल्ड। तो उसके लिए हमने लिया है हल्दी, कच्ची हल्दी, अदरक, नमक, गुड़ 2 टुकड़े, और ये लिए हमने मुलेठी पाउडर, ये है दालचीनी पाउडर, ये काली मिर्च, और ये है तुलसी। अब हम क्या करेंगे, तुलसी, अदरक और हल्दी को पीस लेंगे, एक मोटर पेसल में डाल के पीस लेंगे, अच्छे से बारीक कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसको पीस लिया है। अब इसमें थोड़ा पानी डाल के इसको छान के हम कढ़ाई में डाल देंगे। गैस को हम मध्यम आंच पे रखेंगे, इसको करके छान लेंगे हम, अच्छे से इसको निचोड़ लेंगे। निचोड़ के इसको पकाएंगे थोड़ा। अब इसमें हम अपना गुड़ डाल देंगे। गुड़ हम थोड़ा कम भी रख सकते हैं। और ये हम मुलेठी, दालचीनी, काली मिर्च और सेंधा नमक सब इसमें डाल देंगे। अब इसको अच्छे से पका लेंगे हम। इसको अच्छे से पका लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस गुड़ के मिक्स होने तक, ठीक है। और ये हमारा नेचुरल होममेड कफ रेमेडी तैयार है। आप इसे सुबह शाम अपने दे सकते हैं, ले सकते हैं। इससे बहुत रिलीफ मिलेगा। आप ट्राई करिए और मुझे बताइए आपको इससे आराम मिला या नहीं। थैंक यू मेरी वीडियो देखने के लिए। इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। थैंक यू। एक लास्ट चीज़, इसमें हम नींबू का रस भी डालेंगे बंद करने के बाद। ये रेडी है हमारा कफ सिरप।